एक आम छींक। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसका जोर हुआ से तेज हो सकता है? लेकिन रुको, अगर हम छींक को रोकने की कोशिश करें तो क्या होगा? जब हम छींकते हैं तो हवा 60 किलोमीटर की रफ्तार से निकलती है। ये एक मिनी एक्सप्लोजन की तरह होता है। लेकिन अगर आपने जबरदस्ती रोक लिया तो ये दबाव कहाँ जाएगा? ये इतना खतरनाक हो सकता है कि आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, आंख की रगें फट सकती हैं या शदीद सर दर्द हो सकता है। तो अब सवाल ये है, क्या आप छींक रोकने की कोशिश करते हैं? कमेंट्स में लिखें यस या नो। अगर ये हकायक हैरान कुन लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।